अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे। तो ये देखें, सबसे पहले तो परिंदों की खूबसूरत सी आवाज़ सुनिए, फिर उसके बाद हम अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। ये देखिए, आज बच्चे सारे बॉनफायर कर रहे हैं, सारे घर पे इकट्ठे हुए हुए हैं। सारी नंदे वगैरह भी हमारी आई हुई हैं, उनके भी बच्चे हैं, हमारे भी बच्चे हैं। तो सारे बच्चे बस छत पे नाइट लगा रहे हैं और आग जलाई हुई है इन्होंने और एंजॉय कर रहे हैं। स्पीकर रखा हुआ है इन्होंने। तो जब ये लोग सारे इकट्ठे होते हैं तो बस इसी तरह की इनकी शरारतें चलती हैं। ठंड हो रही है, बारिश की पेशन गोई हो चुकी है, लेकिन इन्हें अपने एंजॉयमेंट चाहिए सारे बच्चों को। और हमें भी अच्छा लगता है, हम भी जब इकट्ठे होते हैं फिर हम भी यहाँ पे बारबेक्यू भी कर रहे होते हैं, गरम गरम पराठे बना रहे होते हैं। हम लोग भी बहुत इंजॉय करते हैं, लेकिन इतनी सर्दी में नहीं जितनी सर्दी में ये तीनों बैठे हुए हैं। और इनको देख के आहिस्ता आहिस्ता सारे बच्चे फिर ऊपर छत पर आ गए थे। हसीब और हसीब के साथ बच्चा पार्टी। और थैंक यू सो मच उन सब लोगों का जिन्होंने मुझे अब तक इतना सपोर्ट किया है और इतना प्यार दे रहे हैं। और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। वीडियो तो बहुत बहुत सारे लोग देख रहे होते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो प्लीज़ एक बटन दबाना है। तो आप लोग सब जो जो वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें। ये महात के गार्डन में छोटा सा, और ये यहाँ ठंडी हवा चल रही है, इस वक्त तेज़ ठंडी हवा चल रही है। ये देखिए, फ्लैग से अंदाज़ा हो रहा होगा कि कितनी ठंडी हवा चल रही है इस वक्त। दादा का घर है ये, माशाल्लाह बड़ा घर है। तो सारे इकट्ठे होते हैं तो बहुत मज़े करते हैं ये सारे बच्चे यहाँ पर। अभी तो रात का टाइम है, वहाँ के बकरे सारे अंदर, उसने जो छोटा सा हट टाइप का बनाया हुआ है अंदर बंद है, वरना इन सब के बीच में इनके बकरे भी। फिर घर आते आते बच्चों को शाम हो गई थी। फिर शाम में हसीब और आशिक को मुझे कोविड की वैक्सीन लगवानी थी, क्योंकि स्कूल से मैसेज आ चुका था कि जब स्कूल में आना है, बच्चों ने स्कूल ओपन होंगे तो कोविड की वैक्सीन लगी हुई हो। तो उसके बाद फिर मैं बच्चों को लेके वैक्सीन के लिए ले गई थी। और फिर वैक्सीन में सबसे पहले हसीब को वैक्सीन लग रही है। माशाल्लाह हसीब ने बड़े कॉन्फिडेंट होकर वैक्सीनेशन के लिए अपने आप को तैयार किया, वरना ये छोटे से थे तो बहुत रोते थे, बहुत परेशान करते थे ये मुझे वैक्सीन करवाते हुए। लेकिन अभी माशाल्लाह हसीब ने बड़े आराम से लगवा भी ली, लेकिन इसके पेन बहुत हुआ है और 2 दिन तक, आज दूसरा दिन है, अभी तक इसका पेन हो रहा है। और ये हाशिर साहब हैं, इनको भी वैक्सीन लगनी थी कोविड की। दोनों छोटे हैं तो, लेकिन ये कि दोनों के वेट बहुत पेन हुआ है। उसके बाद फिर इन्हें सुकून नहीं था, उसके बाद डायरेक्ट दादा के घर चले गए। तो थोड़ी देर के लिए तो ये लोग भूल गए थे अपना दर्द वगैरह, दोबारा से बकरों में लग गए, खेल कूद में ये वो, लेकिन अपनी कोविड की भूल गए कि हाथ में क्या हो रहा है। लेकिन जब घर आए तो फिर वही दर्द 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 शुरू हो गया इनके। और उम्मीद है आज का व्लॉग आपको मेरा पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।